आइस हम करने वाले हैं आइस चैलेंज, जिसमें हमें बर्फ खानी पड़ेगी। ये देखो ठंडी ठंडी बर्फ है इसमें। ला दे। अरे बड़ी ठंडी है यार। अरे दांत जम गए। अरे बहुत ठंडी है। में ठंडी ठंडी बर्फ और ज्यादा ठंडी लग रही है भाई। हाँ ठंडी बर्फ में उसके सोफे में जाकर डाल देती हूँ, ठीक है? भाई मुझे लगता है तेरे पीछे कुछ हो रहा है। बड़ी ठंडी है। अंदर अटकी पड़ी है यार। जैसे बारी है जूस की, ले भाई जूस पी ले। पिला दे पिला दे। हाँ बड़ा टेस्टी है। कैसे बनने वाला हूँ मैं काम वाली बाई। मेरी काम वाली बाई पूरे कमरे में अच्छे से लगा। चल तू भी लगा झाड़ू। मैं तो ऑलरेडी लगा रहा हूँ ना। कैसे? ये देख ऐसे। ओए होए। अच्छा ऐसे लग रही तेरी झाड़ू। इनबिल्ट झाड़ू है भाई। पूरी वीडियो देखनी है तो जल्दी से इस